बीबीसी राजस्थान पर खबर प्रकाशित होने के बाद हाउसिंग बोर्ड क्षेत्र की टूटी फूटी सड़क की मरम्मत का काम शुरू हो गया है। नगर परिषद ने जेसीबी मशीन लगाकर सड़क को दुरुस्त करने की कार्रवाई शुरू कर दी है। हाउसिंग बोर्ड की यह सड़क केवल कॉलोनी वासियों के लिए ही नहीं, बल्कि पूरे नगरीय क्षेत्र के हजारों लोगों की आवाजाही का प्रमुख मार्ग है। प्रतिदिन बड़ी संख्या में लोग इसी रास्ते से मिनी सचिवालय, उदयप रोड और शहर के अन्य हिस्सों की ओर आते जाते हैं। लंबे समय से सड़क क्षतिग्रस्त होने के कारण लोगों को आवागमन में परेशानी का सामना करना पड़ रहा था। इस समस्या को बीबीसी राजस्थान ने प्रमुखता से उठाया था। वहीं लोक अधिकार मंच के जिला अध्यक्ष चंद्रशेखर मेहता ने भी सड़क की स्थिति को लेकर प्रशासन को अवगत कराया था। मामला सामने आने के बाद नगर परिषद हरकत में आई और सड़क की मरम्मत का काम शुरू कर दिया। जेसीबी की मदद से क्षतिग्रस्त हिस्से पर भी काम किया जा रहा है। सड़क की मरम्मत शुरू होने से इस मार्ग से प्रतिदिन गुजरने वाले हजारों लोगों को राहत मिलने की उम्मीद है। लंबे समय से परेशान क्षेत्रवासियों के लिए मरम्मत कार्य की शुरुआत महत्वपूर्ण राहत मानी जा रही है।